पेश करते हैं इंटेलीफ्रेश प्रो, इंडिया की एडवांस बॉटम माउंट रेंज ऑफ रेफ्रिजरेटर्स, जो आती है एडेप्टिव इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी के साथ, जो सेंस, अडेप्ट और कंट्रोल करके आपको देती है एक लॉन्ग लास्टिंग फ्रेशनेस। ये रेंज उपलब्ध है 325 लीटर और 355 लीटर वेरिएंट्स में। इसमें आपको मिलते हैं एलीट और एलीट प्लस और मल्टीपल स्टील ऑप्शन। न्यू एरा ऑफ रेफ्रिजरेशन, इसमें फ्रिज ऊपर की तरफ और फ्रीजर आपको बॉटम पे मिलता है, ताकि ज्यादा इस्तेमाल होने वाली चीजें आंखों के लेवल पर हो और कम उपयोग होने वाली फ्रीजर के नीचे की तरफ। रेडियल मेटल कूलिंग, इसमें मौजूद 3D एयर फ्लो टेक्नोलॉजी, जो आती है एक साइंटिफिकली डिजाइंड एयर टार, स्ट्रेटेजिकली प्लेस्ड वेंट्स और एयर बूस्टर्स के साथ, जो ठंडी हवा को यूनिफॉर्मली रेफ्रिजरेटर में डिस्ट्रीब्यूट करता है। इस वजह से ठंडी हवा सीधे खाने को नहीं छूती, जिससे मॉइस्चर लॉस कम होता है और खाना ज्यादा समय तक ताजा बना रहता है। नंबर 1 इन फ्रेशनेस, ये रेफ्रिजरेटर आता है फ्रेशनेस के सच्चे वादे के साथ, जो कि रखता है आपके फलों और सब्जियों को 15 दिनों तक ताजा और डेयरी आइटम जैसे कि दूध को 7 दिनों तक। ये रेफ्रिजरेटर अप टू 99% बैक्टीरिया ग्रोथ को रोकता है। इंटेलिसेंस इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, इसमें आने वाली एडवांस्ड इंटेलिसेंस इन्वर्टर टेक्नोलॉजी इन्वर्टर कंप्रेसर और इन्वर्टर फैन एडजस्ट करती है कंप्रेसर और फैन स्पीड, वो भी रियल टाइम कोऑर्डिनेशन में, ताकि आपको मिल सके 45% फास्टर कूलिंग, एनर्जी सेविंग और एक्सेप्शनल ड्यूरेबिलिटी। और यही नहीं, इस रेफ्रिजरेटर को आप अपने घर के इन्वर्टर के साथ और सोलर पैनल के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं।